काजल यादव जी प्लीज पिक अप द कॉल। काजल यादव जी आपके चाहने वाले आपके पास फोन कर रहे हैं, प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज पिक अप द कॉल। काजल यादव जी प्लीज टाइम निकालकर फोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज 5 सेकंड टाइम निकालकर फोन को रिसीव करें। काजल यादव जी प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही अर्जेंट कॉल है काजल यादव जी, प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बातें करें। काजल यादव जी प्लीज।